लालिमा घाट है, उधर भी जा सकते हैं अपन। उधर का भी रास्ता मेरे को मालूम, लेकिन बहुत टाइम लग जाएगा, थक जाएंगे बेंच पूरा लोड। नहीं, अपन नेक्स्ट वीकेंड में सुबह निकलते हैं, अपन अर्ली मॉर्निंग निकले ना तो सेट हो जाएगा। मैं तेरे को बोल रहा है 8-9 बजे तक यहाँ पे पहुँचने अपने को। तो शूट मेरा भी तो ले। देखो बोला ना, वो मेरे को कॉल जरूर करेगा। भी कभी नहीं दिया उसने मेरे बात से मारेगा। हाँ, सेंटर पॉइंट में सेंटर पॉइंट। दरगाह है उसके बाद बहुत बड़ा दरगाह, उधर तक नहीं जाने का अपने को, रात हो जाए। कल आएंगे अपन। अभी जाने की